वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल HR बाइस राइडर। एंड आज निकल रहे हैं ऑफिस के लिए, तो आज ब्लॉग की स्टार्ट कर रहे हैं आज रूम से ही, ठीक है। और आज से आपके लिए परमानेंट ब्लॉग आते रहेंगे, ठीक है। तो निकलते हैं यहाँ से, आगे मिलते हैं। गली वाले मेरे से परेशान रहते हैं यार एग्जॉस्ट की वजह से। मैं कभी भी उठा के बाइक निकल लेता हूँ। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है जो वन वे है। देखो भाई पटाखे मारने लग जाती है यार ये, जैसे ही गर्म होने के बाद में। आज तो मंडे है और तो काफ़ी ट्रैफिक रहेगा यार। कल तो संडे था ना, और इतना अच्छा मौसम हो रहा था भैंस क्यों, बहुत गजब राइड वाला। आज तो काफ़ी हवा चल रही है यार। आज काफ़ी ट्रैफिक मिलने वाला है। और 9:30 यहीं पे हो गया भाई। वैसे ज़्यादा दूर तो ऑफिस नहीं है। तो गाइस कमेंट करके बताना आप सब लोग कैसे हो। मैं एकदम बढ़िया। आप लोगों का सपोर्ट रहेगा तभी मैं आगे गेन कर पाऊँगा, ठीक है। गलती सबसे होती है यार, गलती करूँगा तभी सीख पाऊँगा। तो जो भी गलती होती है मुझे बता देना। बाइक की आवाज़ सुन के भाई बुलेट वाला ऐसे लगा रहा है। अंकल मुड़ के देख रहा है भाई क्या आ रहा है ऐसा। आंखों में से पानी आ गया यार। तो भाई हमने दबा दिया क्लच, तो आवाज़ होगी साइलेंट बाइक की। ये हमारा साइलेंट मोड होगा। यहाँ पे हमेशा पुलिस वाले खड़े रहते हैं भाई। यू टर्न मारना पड़ेगा। अबे ये इधर क्यों ले रहा है। तो गाइस तबीयत हो गई है बहुत ज़्यादा ख़राब। तुम्हारे सामने देखो कितनी छींक आ रही थी मुझे। तो गाइस इतना काफ़ी ट्रैफिक नहीं था यार। भाई यार कल वाला जो मौसम था ना, मौसम यार मैंने ब्लॉग शूट किया था, बट उसके अंदर क्या हुआ कि एंगल सही नहीं था। यहाँ की आवाज़ सुनाता हूँ आप लोगों को। गजब, सामने कैमरा लगा हुआ है चालान के लिए। पटाखे मार रही है अपनी डेविल भाई। तो भाई यहाँ से हम मार लेते हैं इधर कल्टी। जो तेरी माँ गया। भाई साहब मामे ना मिले, यहाँ इस मोड़ पे छुप के खड़े रहते हैं भाई बहुत बार। भाई साहब पसीना आ रहा है हेलमेट के अंदर, क्योंकि जैसे ही बाइक धीरे हो रही है वैसे ही। काफ़ी ब्रेकर बार बार जो गियर चेंज होता है ना, इसकी वजह से पता क्या गाइस यार देखो 150 सीसी की मैं बता देता हूँ, 200 सीसी का पता नहीं है। आई डोंट नो 200 सीसी का भी यही सेम माल होता होगा। हर मतलब हाई सीसी की बाइक का यही होता है। अगर तुम जितना ही लोकल एरिया में चलाओगे ना, बार बार गियर शिफ्ट हो रहा, बार ब्रेक यूज़ हो रहा है, तो भाई वहाँ पे ना फ्यूल ज़्यादा खाएगी बाइक, क्योंकि उस पर जितना लोड पड़ेगा बार बार में उतना ही ऑयल क्या फ्यूल खाएगी।
सॉरी, ऑयल तो खाएगी क्योंकि वो हर 3 महीने में चेंज होता है, किसी का 3 महीने में, 6 महीने में, जिसका जैसा भी हो। तो भाई ये बंदा जो बैठा था इधर कुर्सी पे, ये हमेशा बोलता रहता भाई थ्रोटल करो। ओ भाई साहब, पूरे फटाके मार दिए भाई साहब का जब। तो फाइनली गाइस पहुंच गए ऑफिस। धूप में खड़ी नहीं कर सकता मैं अपनी डेविल को, तो भाई यहाँ छाया में लगाएंगे हम, जब तक रहेगी छाया, जब तक जान बची रहेगी मेरी जान की। तो गाइज वहाँ पे दिखा नहीं पाया ढंग से, तो हमने देखो सीएट का टायर लाया, तो इसकी ग्रिप देखो बहुत बढ़िया है, ठीक है। दिखाता हूँ तुम्हें क्लोज करके, देखो काफ़ी बाइक ऊँची लग रही है पहले से, पीछे से मेरे पैर भी बहुत कम पहुँच रहे हैं, मतलब अगर मैं बैक साइड अगर मैं कर रहा हूँ, बैक कर रहा हूँ बाइक को, तो पैर बहुत कम लग रहे हैं। जब टायर घिसा हुआ था तो बहुत आराम से लग रहे थे पैर, पीछे जा रही थी बाइक। तो मुझे लगता है कि इसकी ग्रिप उस टायर से ज़्यादा है, ब्रॉड टायर लग रहा है पूरा, ठीक है। तो भाई शाम के बज गए 5:40। बढ़िया मौसम हो रहा है, ठीक ठाक, मतलब ज़्यादा गर्मी नहीं है। ये चेक करो भाई, शुभम भाई चाय के साथ क्या है ये, जो भी है, मैं खाता नहीं हूँ, मुझे पता नहीं है। एक मेंटल आया था भाई, चाय गिरा दिया, गिरा के चला गया, मैं नाश कर दिया। इस लौंडे को चेक करो है, इसकी यार, इसको गर्लफ्रेंड की जरूरत है बहुत सख्त। जिम 8:17 में छुट्टी हुई है, सारे परेशान हो गए। गुड, ये अच्छा नहीं है बिल्कुल भी, ये कोई गलत बात है। सारे भाई रोते हुए आ रहे हैं अंदर से। आ रहे हैं तो गोविंद भाई के देखो हमारे कितने दुख है। कहाँ गया अनिल, कहाँ है? ओ भाई साहब बहुत दुखी इंसान है, सबसे दुखी इंसान। इसको तो सबसे जल्दी पहुंचना होता है, क्योंकि इसको जाना होता है कहाँ पे, सालापुर। भाई तो इसको सालापुर जाना होता है, बेचारा बहुत दुखी है। ये इसको नालापुर जाना होता है भाई आगे को। अरे ये देख नालापुर, देख पहले नालापुर के लिए रेडी हो रहा है भाई, बगलपुर जाता है और हाँ भाई ये तो देख, इसके अंदर आएगा नहीं, ये बहुत बड़ा बंदा है, इसके अंदर फोन के अंदर आएगा नहीं, ये फोन ही फट जाएगा बैटरी। लेकिन हम एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं। हाँ भाई देखो क्या कर सकते हैं, इतना ही कर सकते हैं, और क्या कर सकते हैं। अब इतनी काली पीली रात में इतना बड़ा बंदा कैसे आएगा फोन के अंदर। बाहर यार बहुत गर्मी हो रही है ना। ये नहीं कैसा लगता है, दिखा देने को लोग मद्रासा पब्लिक। कहाँ चंद्रवाल तो आगे निकल गया भाई साहब। सुंदर था ओए मैं क्या कह रहा हूँ, इससे बढ़िया तो अंदर ही बैठे थे ऐसी में। हाँ यार वैसे क्या ना, बाहर बहुत गर्मी हो रही है आज तो भाई, है ना। बहुत बढ़िया। बाहर भी जिंदगी खराब है, अंदर भी जिंदगी खराब है। अंदर तो ज्यादा खराब है, अंदर तो ज्यादा खराब है, ज्यादा प्रेशर है। अरे यार छोड़ यार, ये अगर ये डाल दिया तो किसी ने ऑफिस में देख लिया बच्चों हो जाएगी बहुत ज्यादा। सुन ऐसा वो टू लगा दूंगा ना बीच में, लीक हो जाएगी वीडियो। हाँ वो बी वाली जो बोल रहा है वैसे ही कह रहा है। लीक मत कर, तो हम वायरल हो जाएंगे। बहुत ज़्यादा मिट्टी थी यार। तो बाकी यार आज का दिन तो यार काफ़ी ठीक ठाक ही रहा, ज़्यादा इतना कुछ खास नहीं था। नॉर्मली ऑफिस जाना आना, डेली का वही डेली रूटीन वर्क होता है यार। यहाँ आगे थोड़ा ट्रैफिक कम हो जाता है।
भाई एक चीज़ मैंने देखी है यार गाइस, जो 95 का ना, देखो आगे बताता हूँ मैं, स्पीड होती है ना यार, बोल नहीं पाता हूँ इतना, मैं मेरी स्पीड पे ध्यान देता हूँ। जो मैं बोल रहा था 95 या पावर पेट्रोल होता है, फ्यूल होता है, वो बढ़िया रहता है यार बाइक्स के लिए। गाड़ी को तो पता नहीं, मुझे गाड़ी में इतना नॉलेज नहीं है भाई, तो अच्छा एवरेज दे रही है यार। मैंने पावर वाला डलवाया था 95 का, तो अच्छा एवरेज दे रही है।